बच्चा पढ़ाई नहीं कर रहा, तभी बिल्ली आती है। बच्चा बोर होकर मम्मी, पढ़ाई नहीं हो रही। बिल्ली कूदकर किताब के ऊपर बैठ जाती है। जब मम्मी नहीं मानी तो बिल्ली बनी टीचर। बच्चा कहता है अब तो पढ़ना ही पड़ेगा। जब मम्मी नहीं मानी तो बिल्ली ने पढ़ाई करवानी ठानी। और वीडियो देखने के लिए सब्सक्राइब करें, प्लस दूसरे वीडियो दिखाएं।